हेलो दोस्तों, ये देखिए अमर फास का 63 kVA का जॉब है। इसका कॉइल वाइंडिंग हो रहा है। HV LV LV है, LV वाइंडिंग हुआ है। इसके ऊपर HV हुआ है। देखिए अंदर वाला जो है LV है और जो ऊपर का साइड का है ये वाला HV है और ये LV है। वाइंडिंग हो रहा है। एक किए हैं और एक अभी जा रहे हैं बनाने, मशीन पर लग गया है और एक और है बनाने।